क्या नागपुर की तरह रायपुर में भी होगी रनों की बारिश या बरसेगा गेंदबाजों का कहर? अगर आप भी जानना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त मनीष हाथ जोड़कर स्पोर्ट्स क्रेजी के एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच 5 मैचों की T20 सीरीज का दूसरा मुकाबला शुक्रवार 23 जनवरी को शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम रायपुर में खेला जाएगा। पहले मुकाबले में भारत ने न्यूजीलैंड को 48 रनों से हराया था। नागपुर के बाद भारत की नजर अगली जीत पर होगी। रायपुर में जीत के साथ भारत 2-0 से सीरीज में आगे होना चाहेगा, तो न्यूजीलैंड की टीम चाहेगी कि सीरीज को 1-1 की बराबरी करना। नागपुर पिच पर खूब रन बरसे थे। भारत ने 200 से ज्यादा रन बना चुका था, तो जवाब में न्यूजीलैंड ने भी 190 रन बनाया था। नागपुर में विकेट भी खूब गिरे थे। ऐसे में रायपुर के पिच का मिजाज कैसा होगा? क्या रनों की बारिश होगी या गेंदबाजों का होगा कहर? तो चलिए आपको बताते हैं। शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम रायपुर की पिच आमतौर पर सपाट होती है। यहाँ अच्छी गति के साथ थोड़ा उछाल भी देखने को मिलती है। रायपुर में गेंद अच्छी तरह से बल्ले पर आती है। जहाँ गेंद बल्ले पर आती है तो बल्लेबाजी करना थोड़ा आसान हो जाता है। इस पिच पर रनों की खूब बारिश होती है। शुक्रवार को रायपुर पिच पर हाई स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिल सकता है दोनों टीमों की तरफ से। गेंदबाजों को करनी पड़ सकती है थोड़ी मेहनत। रायपुर की पिच आमतौर पर सपाट होती है, जहां गेंदबाजों को विकेट लेने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। स्पिनर्स को पिच से कुछ हद तक मदद मिल सकती है। इस मैच में टॉस की भूमिका अहम हो सकती है। टॉस जीतने वाली टीम पहले गेंदबाजी करने का फैसला कर सकती है, क्योंकि दूसरी पारी में यहाँ ओस गिरने लगता है। अगर ओस गिरेगा तो गेंदबाजी करना दूसरी पारी में थोड़ा मुश्किल हो सकता है, जिससे बल्लेबाजी करना आसान हो जाता है। दोस्तों, अब भारत की प्लेइंग 11 देख लेते हैं। अभिषेक शर्मा, संजू सैमसन विकेटकीपर, सूर्यकुमार यादव कप्तान, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई, शिवम दुबे, जसप्रीत बुमराह, वरुण चक्रवर्ती और अर्शदीप सिंह। दोस्तों, अगर आपके दिल में भी क्रिकेट बसता है तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ इस मैच को कौन सी टीम जीतेगी। दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नई ऐसी ही अगले वीडियो में।